आपको कार की खिड़कियां बंद करके एयर कंडीशनर चलाते हुए सोने से बचना चाहिए। एयर कंडीशनर के काम करने के लिए कार का इंजन धीमी गति से चलाना आवश्यक है ताकि कंप्रेसर को शक्ति मिल सके। जब इंजन धीमी गति से चलता है तो ईंधन ठीक से नहीं जलता और कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है। अगर खिड़कियां बंद हैं और एयर कंडीशनर आंतरिक चक्रण में है तो कार्बन मोनोऑक्साइड कार के अंदर बढ़ने लगेगा, जिससे अंदर मौजूद लोगों को खतरा होगा। साथ ही कार का अंदरूनी स्थान छोटा होता है। यदि कार का वायु चक्रण आंतरिक मोड में है तो सांस लेने से ऑक्सीजन की कमी और कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि होगी। कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ने पर व्यक्ति बेहोश हो सकता है।